हेलो फ्रेंड, मैं सकीना खान सखी गार्डन में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड, आज मैं फिर एक नई वीडियो के साथ आपके पास आई हूँ। ये देखिए फ्रेंड, मैं अपने गार्डन से अमरूद तोड़ के लाई हूँ। ये देखिए फ्रेंड, अमरूद की पत्तियों को पीसकर आँख के चारों तरफ रखने से आँख के काले घेरे समाप्त हो जाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये पत्तियाँ हैं। ये पत्तियाँ बहुत अच्छी होती हैं और बहुत काम की होती हैं। ये आयुर्वेद में तो बहुत ही अच्छी होती हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये देखिए, ये पत्तों के साथ ही तोड़े हुए हैं ये, लेकिन अभी ज़्यादा पके नहीं हैं, अभी हरे हैं। देख लिए फ्रेंड, देखिए अमरूद हल्के हरे रंग का होता है। इसके अंदर बहुत छोटे छोटे बीज होते हैं। ये हर जगह आसानी से मिल जाता है। देखिए फ्रेंड, हर जगह आसानी से मिल जाता है। ये स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होता है। अमरूद की तासीर ठंडी होती है। पेट के इलाज के लिए एक रामबाण इलाज है ये। अमरूद के सेवन करने से कब्ज और पेट की तमाम तरह की बीमारियां दूर होती हैं। लेकिन आप ये जानते हैं कि जितना अमरूद फायदेमंद है उतना ही इसकी पत्तियां फायदेमंद हैं। देखिए, अगर आपको पाचन की कोई समस्या है तो इसकी पत्तियों को चबा चबा कर खाएं। अगर आपके पेट में कीड़े हो गए हैं तो इसकी पत्तियों के खाने से कीड़े मर जाते हैं। अगर मुंह में बदबू आ रही है तो इसका सेवन जरूर करें। इसके पत्तों का सेवन करने से पाचन तंत्र नियंत्रण में रहता है। इसका प्रयोग अवश्य करें। इसके प्रयोग से हार्ट की जो ब्लॉकिंग होती है वो भी खुल जाती है। अगर आपके दांत में अगर दर्द है तो पत्तियों को पीस कर इसका गुल्ला बनाकर दांत के नीचे रख लें तो दर्द में आराम होता है और कीड़े भी मर जाते हैं। देखिए फ्रेंड, और यही अमरूद अगर हम इसको भून लें आग पे, अंदर से ये खूब अच्छे से गल जाएगा। भून लेते हैं। अगर हमें कैसी भी खांसी है, काली खांसी है, सूखी खांसी है या कफ वाली खांसी है, तो इसको हम भून के खा लेते हैं हल्का गुनगुना, तो खांसी कैसी भी हो वो खांसी चली जाएगी और फिर दोबारा वो खांसी नहीं आएगी। देखिए, अमरूद एक और फायदे अनेक, बहुत फायदे हैं इसके। तो आप सभी लोग, अब सर्दियां हैं, अमरूद बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, तो अमरूद को जरूर आप लोग इस्तेमाल करें अपनी डाइट में। अमरूदों को जरूर लें। ठीक है फ्रेंड, तो अभी तक अगर आपने सखी गार्डन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लें। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो आप तक आसानी से वीडियो पहुंच जाए और आप उसका फ़ायदा उठा सकें। तो ठीक है फ्रेंड, अब मैं चलती हूं, फिर आपसे मिलूंगी कल फिर एक नई वीडियो के साथ। ठीक है, ओके, बाय दोस्तों, सुबह खैर। हेलो फ्रेंड, देखिए फ्रेंड, मैं आज अपने गार्डन से अमरूद तोड़ के लाई हूँ और मैंने अमरूद को ये फॉइल पेपर में लपेट दिया है और ये आग पे मैं गरम कर रही हूँ। तो आग पे इसे फुल आग में आराम से ये भुन जाएगा। ये देखिए, ये मैं अमरूद को भून रही हूँ। इसके बहुत फ़ायदे होते हैं अमरूद के। ये धीरे धीरे फॉइल पेपर में इसलिए लपेटा है कि अंदर तक ये आराम से भुन जाएगा। नहीं तो अगर फॉइल पेपर में नहीं होता तो ये अंदर से सारा जल जाता, काला काला हो जाता है। इसलिए इसमें लपेट के आराम से अच्छे से भुन जाएगा। जब ये अंदर तक भुन जाएगा तो इसके बहुत ही फायदे होते हैं। देखिए, आपको दिखाई पड़ रहा होगा। इससे क्या होता है, कच्चा अमरूद खाएंगे तो उससे खांसी होगी, लेकिन ऐसे भून के आप अमरूद खाएंगे तो खांसी, कितनी भी खांसी क्यों ना हो, वो जड़ से खांसी चली जाएगी, कैसी भी हो। आपको लगातार 3-4 दिन लगातार इसी तरीके से अमरूद भून के खाना पड़ेगा। देखिए फ्रेंड, मैंने चूल्हे पे पानी रख दिया है और अब मेरा पानी तैयार हो गया है, खोल रहा है। इसमें मैं अमरूद के पत्तों को डाल दे रही हूँ। जब ये अच्छे से इसमें घुल जाएंगे, इसका यानी अच्छे से अरक इसमें निकल के तैयार हो जाएगा, फिर इन पत्तों से फिर इस पानी को हल्का ठंडा करके इससे हम गरारे कर सकते हैं। उससे हमारे छालों में भी आराम होता है। इसको पी भी सकते हैं, इससे पेट के कीड़े भी मरते हैं और पेट के डाइजेशन में भी बहुत आराम होता है।